क्या आप भी शहर की भागदौड़ से दूर कुछ सुकून के पल बिताना चाहते हैं? तो तैयार हो जाइए एक खूबसूरत सफर के लिए प्रयागराज से नैनीताल तक बर्ड स्टे टूर प्राइवेट लिमिटेड के साथ। आरामदायक सफर, प्रोफेशनल ड्राइवर और पूरी सुरक्षा के साथ हम बनाते हैं आपके सफर को यादगार। नैनी झील की ठंडी हवाएं, पहाड़ों की खूबसूरती और हर पल में सुकून। चाहे फैमिली ट्रिप हो, दोस्तों के साथ एडवेंचर या कपल्स के लिए एक रोमांटिक गेट अवे, हमारे साथ हर सफर बनता है खास। टेम्पो ट्रैवलर, आरामदायक सीटिंग और बेहतरीन सर्विस। तो अब देर किस बात की? अपनी अगली ट्रिप प्लान कीजिए आज ही।